हेलो दोस्तों, स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पिंटू इलेक्ट्रिकल्स पर। आज हम आपको ये पंखे में बहुत तेज आवाज़ आ रही है और घट घट की कर रही है, इसकी प्रॉब्लम सॉल्व करके दिखाएंगे। इसको कैसे करेंगे आपको दिखाते हैं। तो हमें कुछ टूल चाहिए होंगे, ये पेचकस, ये टेस्टर, ये प्लास, ये नोच प्लास और टेप और ये सीरीज वायर। तो इनकी मदद से हम इसको पूरा खोलेंगे और ठीक करेंगे। तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हमें दोस्तों ये वाला पेच खोलना होगा। ये पेच खोल के इसको साइड में रखना है। उसके बाद ये वायर है, जो सिंगल वायर लगी है वो ये कॉमन होती है। दोस्तों हमें इसमें स्टार पेचकस चाहिए, क्योंकि इसमें स्टार वाले पेच लगे हुए हैं। तो इसमें रेड कलर की जो वायर है ये वाली, ये कॉमन है इसमें, और ये काली वाली इसकी रनिंग है, और ये वाली पीली इसकी स्टार्टिंग है। ये खाली रहती है, ये बीच में रहती है। अब हम इसे खोलते हैं। ये तीनों पेच खोलने हैं हमको इस तरह से। एक बार इस तरह से हमें ये दो पेचकस फंसा के और ये खोल लेना है। तो देखिए दोस्तों, ये बेयरिंग बिल्कुल खराब है। ये देखो इस तरह से आवाज कर रहा है। ये बेयरिंग है, इसकी वजह से फैन आवाज कर रहा था, खराब हो चुका है। अब हम इस वाले को भी खोलेंगे। तो हमें पहले ये वाला रोटर निकालना होगा, ये वाला। इसको साइड में रखना है निकाल के। अब हमें इसको कैसे निकालना है वो भी हम बताते हैं। दोस्तों हमें इसमें चोट मारेंगे, तो चोट मारने का आइडिया दे रहे हैं आपको, नहीं तो ये टूट जाएगा। ये बहुत हल्का होता है। तो ऐसे करके हमें ये देखो इस बेयरिंग के पास, बेयरिंग में इसे लगा लेना है ऐसे, और इसको ऐसे रख के हल्के हाथ से चोट मारनी है। फिर दोबारा से इसे घुमा लेना इस तरह। दोस्तों इसकी बेयरिंग सीट टाइट थी, इसलिए हमें हथौड़ी का यूज करना पड़ेगा, तभी ये निकलेगा। तो ये हमारा अब निकल चुका है। ये जो वायर है, वायर को सब ऐसे कट के अंदर से ऐसे डाल लेना है और वायर को यो करके निकाल देना है। तो देखिए दोस्तों, ये सीट भी कटी हुई है, तो इसको कैसे रिपेयर करेंगे वो भी दिखाएंगे आपको। और ये वाली भी थोड़ी सी कट चुकी है, ये देखो ये वाली, ये बेयरिंग भी खराब है। तो इसको भी हम आपको पूरा चेक कराते हैं, दिखाते हैं। दोस्तों कूलर को फिट करना बहुत आसान है। तो जो बीच वाली पत्ती है उसको बाद में डालना होता है, वो हम आपको दिखा रहे हैं। ये पहले इसको हटा देना है, उसके बाद इस जो कम चौड़ी जगह है उसको अंदर डालना है। उसके बाद इस पत्ती को लगा के हल्का सा चोट बांध कर ठोक देना है। उसके बाद हमें बीच में एक कोई रोड डालनी होगी पतली सी, इस तरह से इसको पकड़ के और नीचे वाले को टाइट करना है इस तरह से दोस्तों। जैसे आप हम टाइट करते रहेंगे, बेयरिंग ऊपर की साइड आता रहेगा। इस तरह से आपको टाइट करना है। ये देखिए दोस्तों, बेयरिंग निकल चुका है, बहुत ही आसान है। ये देखिए, अब हम आपको दिखाते हैं बेयरिंग कैसा है। ये बिल्कुल सूखा पड़ा है और बिल्कुल ख़राब हो चुका है। ये देखिए।
अब दोस्तों हमें ऊपर वाले हिस्से को भी इसी तरह से निकालना है। तो जैसे नीचे वाले को निकाला था उसी तरह से ऊपर वाले को निकालना है। अब आपको फिर दोबारा से टाइट करना है दोस्तों इसी तरह से। तो ये बेरिंग बाहर आ चुका है। बेरिंग निकालना बहुत ही आसान है, ये देखिए दोस्तों। अब हमें इसकी जो गंदगी है इसकी ढंग से सफाई करनी है। तो हमें यहाँ पर थिनर लिया है, थिनर डाल के एक सूती कपड़ा लेके और बढ़िया से इसकी जो ग्रीस व्रीस पुरानी वाली है इसको सही से साफ कर देना है, जैसे कि हम आपको वीडियो में दिखा रहे हैं। इस तरह से पूरी अच्छी तरीके से सफाई कर देनी है। अब इस समय मिट्टी का तेल तो मिलता नहीं है, तो हमें थिनर विनर का ही यूज करना पड़ता है। तो ये देखिए दोस्तों, इसकी बाहर की आउटर की बॉडी भी अच्छे से साफ कर देनी है, ताकि पंखा बहुत दिन में खुला हुआ है ना, बहुत दिन खुलने के कारण इसमें सफाई जो भी चिकनाई जमी है उसको सही से साफ कर देनी है। दोस्तों अब हम इसमें नए बेयरिंग फिट करेंगे। तो ये देखिए दोनों बेयरिंग नए हैं और इनको खोलने हैं बाहर और इसमें ग्रीसिंग भी करके आपको दिखाते हैं। दोस्तों मैं बेयरिंग में जो इसमें पहले से ग्रीस भरी हुई होती है वो थोड़ी कम होती है, तो हमें अलग से ये ढक्कन खोल के इसमें ग्रीस भर देनी है। इस तरह से आपको ढक्कन खोल के और ऐसे हल्की हल्की ग्रीस भर देनी है, जैसे हम आपको वीडियो में दिखा रहे हैं। इस तरह से आपको ग्रीस भर देनी है। दूसरे बेयरिंग में भी ऐसे इसी तरह से भर देनी है दोस्तों। अब इसका कैप बंद कर देना है। अब हमें इसके कवर में दोनों बेयरिंगों को फिट करना है। इस तरह से हथौड़ी की चोट मार के अपने बड़े आसानी से आप बेयरिंग को फिट कर सकते हैं। देखिए दोस्तों, हमने बेयरिंग भी फिट कर दिए हैं। अब इसके नीचे वाले हिस्से को भरना है और इसमें कपड़ा मार देना है। नीचे वाला बेयरिंग है जो, इसको फिट करेंगे। तो ये देखिए 62, ये बेयरिंग का साइज होता है 6201 6202। फैन में ज़्यादातर यही साइज लगता है, 6201 और 6202। इस तरह से दोस्तों ठोक देना है। अब हमें इसका रोटर को फिट करना है, तो आप हल्के सा रेग मार लें। इसमें ग्रीस वगैरह लगी है तो चमक जाएगी, और इसके नीचे भी मार लें। दोस्तों इसकी सीट कटी हुई है, सीट कटने के कारण ये लूज रहेगा और फिर ये आवाज़ करने लगेगा। तो हमें क्या करना होगा, हमारे पास एक पंच है, पंच से इसके सेंटर पंच मार के इसको सीट को बना लेना है दोबारा से। ये देखिए रगड़ने के कारण से ये साइड में चिपकने लगा था। तो सीट कटती है तो साइड में रगड़ने लगता है इस तरह से। तो एक हमें सेंटर पंच चाहिए होगा और सेंटर पंच से ही और हथौड़ी की मदद से हल्के हल्की चोट मारनी है आपको इस तरह से, ताकि जो ये लोहा है उभर जाए बाहर की तरफ। उभरने से फिर वो टाइट हो जाएगा जब बेयरिंग में डालेंगे। इस तरह से हमें चारों तरफ घुमा कर इसमें लाइनिंग कर लेनी है। इसको हम कट बोलते हैं, कट मार लेने इस तरह से। दोस्तों इस तरह का आपके पास सेंटर पंच अगर ना हो तो आप कील भी यूज कर सकते हैं। अगर कील भी ना हो तो आप रेती से कट मार सकते हैं। रेती से हल्की सी चोट मार के उससे भी इस तरह से कट बन जाते हैं। तो ये देखिए दोस्तों, हमने कट मार लिए हैं। ये सीट ज़्यादा कटी हुई थी तो इसलिए कट मारने से अब ये टाइट हो जाएगी।
अब ठीक है दोस्तों, अब इसको फिट करते हैं। तो सबसे पहले ऊपर का हिस्सा फिट करना होता है इस तरह से। अब इसका जो रोटर है इसको फिट करेंगे। ये जो गोल वाला पहिया सा है इस वाले को फिट करेंगे। तो इसको उस पंखे पर रख के घुमा के आपको देखना है कि ये फ्री चल रहा है नहीं चल रहा है, तो वो जरूर चेक करना। ये देखिए तो दोस्तों ये कहीं टकरा नहीं रहा है, तो ऊपर वाला हिस्सा ठीक है। अब हमें नीचे वाला फिट करना है इस तरह से। अब हमें नीचे वाला फिट कर देना है दोस्तों। अब हमें इसके पेच लगा देने हैं। दोस्तों अगर हमारी वीडियो आपको पसंद आई तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक कर दें। अब हम पेच कर देने हैं दोस्तों इस तरह से। इस तरह से तो हमारा पंखा एकदम फिट हो चुका है। अब हम कनेक्शन करेंगे। तो कनेक्शन में एक सबसे पहले से कैपेसिटर लगाएंगे। कैपेसिटर लगाने के बाद अब हमें इसके रनिंग स्टार्टिंग और वो वायर हमने आपको पहले बताया था खोलते हुए, इसकी जो लाल वाली है वो कॉमन है, इसमें करंट देना है। और पीली वाली है स्टार्टिंग, इसको खाली रखना है। और जो इसके साथ एक नीली वायर है, नीली वायर और कैपेसिटर के साथ करंट देना है। तो हम आपको चला के दिखा रहे हैं दोस्तों, और फिर हम बाद में भी इसके उसमें भी जो साफ्ट में लगाते हैं कनेक्शन उसमें भी दिखाएंगे। तो देखिए दोस्तों हम भी इसमें टच करके आपको हल्का सा दिखाते हैं। ये देखिए दोस्तों हमारा पंखा चल पड़ा। अब हमें इस कनेक्टर में इसके तार वापस से जोड़ देने हैं। तो सबसे पहले हमें लाल जोड़ना है, लाल सबसे ऊपर जोड़ना है और पीला बीच में जोड़ना है और नीला वाला नीचे जोड़ना है। दोस्तों हमारे कनेक्शन हो चुके हैं। अभी हमारा फैन चलने के लिए रेडी है। तो ये देखिए जो पीला वाला है वो हमने खाली छोड़ा हुआ है कैपेसिटर का, इसमें करंट नहीं देना, लाल कॉमन है। और नीचे जो नीला वायर है ये वाला रनिंग का है। तो इसे हम आपको चला कर दिखाते हैं। ये देखिए दोस्तों एकदम फर्स्ट क्लास, कोई आवाज़ नहीं कर रहा है पंखा। हमारा वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।